अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू खरीदारी। मेरा नाम तैयब है और ये है Redmi Note 10 की अनबॉक्सिंग और हमारे फर्स्ट इंप्रेशंस। जी हाँ दोस्तों, Redmi Note 10 आज ही मेरे पास आया। आई नो कि मैं इसकी अनबॉक्सिंग में थोड़ा सा लेट हो चुका हूँ, लेकिन ऐसी डिवाइस थी कि इसकी अनबॉक्सिंग मिस करना नहीं बनती थी। अब यहाँ पे इसकी प्राइस की बात करें तो काफ़ी एग्रेसिव प्राइस रखी गई है। 32,000 रुपया कंपनी ने इसकी रिटेल प्राइस फिक्स की है। लोकल मार्केट में आपको इससे भी नीचे मिल जाएगा। अब यहाँ पे अगर हम इसके कलर्स की बात करें तो 3 खूबसूरत कलर्स में ये फ़ोन आता है, ग्रीन कलर, वाइट कलर और हमारी आज की डिवाइस ग्रे कलर। दोस्तों बताता चलूँ कि अगर ये फ़ोन आप डिस्काउंटेड प्राइस पे ख़रीदना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट पे भी इसको ऑर्डर कर सकते हैं और नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे भी इसको ऑर्डर कर सकते हैं। आपको पेमेंट पहले लगवाना होगी, उसके बाद ये आपको आपके एड्रेस पे डिलीवर हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे अगर अब हम इसके हाईलाइटिंग फीचर्स की बात करें तो 4 GB रैम के साथ 128 GB बिल्ट इन स्टोरेज है। साथ ही साथ इस प्राइस रेंज में आपको एक एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है, जो कि मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लगता है। तो आज करेंगे हम इसकी अनबॉक्सिंग, साथ ही साथ मैं आपको दूंगा इसका क्विक रिव्यू और देखेंगे कि हमें Redmi Note 10 को कंसीडर करना चाहिए या नहीं। इससे पहले कि हम इसकी अनबॉक्सिंग की तरफ चलें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सकें। आप हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं, ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसको प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। अच्छी ना भी लगे तो एंड तक ज़रूर देख के बताइएगा कि मैं अपनी वीडियोज़ को मज़ीद अच्छा कैसे कर सकता हूँ। तो अब आप लोगों को ज़्यादा बोर नहीं करता और हम चलते हैं Redmi Note 10 को अनबॉक्स करने। ओके जी, तो सबसे पहले चलते हैं हम इसके बॉक्स की तरफ, जहां पे आपको Redmi Note 10 लिखा मिलेगा। साथ ही साथ यहां पे आपको वारंटी स्टिकर देखने को मिलेगा। टॉप साइड पे जाएं तो यहां पे आपको पीटी अप्रूवल का स्टिकर देखने को मिलेगा, जिसका मतलब है फ़ोन पीटीए से ऑलरेडी अप्रूव्ड है। बैक साइड हमेशा की तरह बिल्कुल प्लेन रखी गई है। नीचे वाली साइड पे जाएं तो यहाँ पे इसका कलर मेंशन है। जिस कलर को आज हम अनबॉक्स करने जा रहे हैं वो ग्रे कलर है। IMEI नंबर्स को मेंशन किया गया है और साथ ही साथ यहाँ पे जो बॉक्स के अंदर कंटेंट हैं उनको मेंशन किया गया है। तो जल्दी से इसको अनबॉक्स कर लेते हैं और देखते हैं इसकी फर्स्ट लुक, फर्स्ट इंप्रेशंस कैसे हैं। तो सबसे पहले हम इसकी लिड को ओपन कर लेते हैं। सबसे पहले आपको आपका Redmi Note 10 का हैंडसेट देखने को मिलेगा। फिलहाल रख लेते हैं इसको साइड पे, एक नज़र बॉक्स में देख लेते हैं कि इसमें और क्या है। सबसे पहले आपको एक फोल्डर देखने को मिलेगा, जिसके अंदर आपको एक सिम इंजेक्शन टूल देखने को मिलेगा। साथ ही साथ आपको कुछ यूज़र मैनुअल्स देखने को मिलेंगी। एक सिलिकॉन केस देखने को मिलेगा, जिसकी क्वालिटी मुझे देखने में काफ़ी ज़बरदस्त लग रही है। आगे चल के बॉक्स में से आपको USB-A टाइप टू USB-C टाइप चार्जिंग केबल देखने को मिलेगी। एक पावर ब्रेक देखने को मिलेगा, जो कि आपके फ़ोन को 33 वाट पे चार्ज करेगा। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि आपको एक 33 वाट की फास्ट चार्जिंग भी देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा इसके बॉक्स में और कुछ नहीं है, इसको रख लेते हैं हम साइड पे। तो अब चलते हैं हम अपने Redmi Note 10 की तरफ, जहाँ पे इसके हाईलाइटिंग फीचर्स को दोबारा से मेंशन किया गया है, जिसमें 6.43 इंचेस का एमोलेड डिस्प्ले है। साथ ही साथ 33 वाट की फास्ट चार्जिंग है, 5000 mAh की बड़ी बैटरी है, Qualcomm SnapDragon 678 का चिपसेट लगाया गया है और 48 मेगापिक्सल्स के क्वाड कैमरास हैं। इसका कवर ओपन कर लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये है हमारा Redmi Note 10 और लिटरली बहुत प्रीमियम डिवाइस देखने को लग रही है दोस्तों। काफ़ी कमाल बिल्ड क्वालिटी के साथ, काफ़ी कमाल कैमरा डिज़ाइंस के साथ देखने में मुझे काफ़ी ज़बरदस्त लग रही है। अब यहाँ पे अगर हम फ़ोन के वेट की बात करें तो 178 ग्राम्स का है। बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो बैक साइड इसकी प्लास्टिक की बनाई गई है। बैक साइड पे आपको क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, साथ ही साथ आपको LED फ्लैशलाइट देखने को मिलती है। अब यहाँ पे अगर हम इसके फ्रेम की बात करें तो फ्रेम भी इसका प्लास्टिक का बनाया गया है। राइट साइड पे इसका पावर बटन है, जिसके अंदर ही फिंगरप्रिंट सेंसर भी देखने को मिलेगा। वॉल्यूम रॉकर्स हैं। टॉप साइड पे नॉइस कैंसलेशन माइक है, IR ब्लास्टर हैं, स्पीकर ग्रिल्स हैं। लेफ्ट साइड पे सिम ट्रे है। नीचे वाली साइड पे आपको यहाँ पे ऑक्स जैक मिलता है, माइक मिलता है, USB-C टाइप चार्जिंग पोर्ट देखने को मिलता है और यहाँ पे भी स्पीकर ग्रिल्स हैं, यानी कि डुअल स्पीकर लगाया गया है। ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। इसकी साउंड क्वालिटी काफ़ी ज़बरदस्त होने वाली है। इसके सिम ट्रे को ओपन करके देख लेते हैं कि किस तरह की सिम्स को सपोर्ट करता है ये फ़ोन। जी हाँ दोस्तों, एक वक्त में 2 सिम्स के साथ आप मेमोरी कार्ड को भी यूज़ कर सकते हैं। ये काफ़ी ज़बरदस्त चीज़ है। ओवरऑल दोस्तों, अगर मैं इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ, इसके डिज़ाइन की बात करूँ तो मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है। अब कर लेते हैं हम फ़ोन को ऑन और इसको सेटअप करके मैं आप लोगों के साथ दोबारा से मिलता हूँ। जी हाँ दोस्तों, हमारा फ़ोन यहाँ पे एक्टिवेट हो चुका है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं हम इसके डिस्प्ले की। 6.43 इंचेस का एमोलेड डिस्प्ले लगाया गया है, जहाँ पे आपको स्क्रीन रेजोल्यूशन 1080 बाई 2400 पिक्सल्स मिलती है। PPI डेंसिटी की बात करें तो 409 है। अब यहाँ पे अगर हम इसके ब्राइटनेस नेट्स की बात करें तो Xiaomi का कहना है 450 नेट्स रखे गए हैं, लेकिन मैक्सिमम ये 1100 नेट्स तक चल जाते हैं। स्क्रीन टू बॉडी रेशो की बात करें तो यहाँ पे आपको 83.5% स्क्रीन टू बॉडी रेशो देखने को मिलती है। बेजल्स को काफ़ी थिन रखा गया है और
चिन को भी काफ़ी छोटा रखा गया है। तो स्क्रीन का एक्सपीरियंस मुझे काफ़ी ज़बरदस्त लग रहा है। अब यहाँ पे प्रोटेक्शन की बात कर रहे हैं तो कॉर्निंग गोरिल्ला क्लास 3 की प्रोटेक्शन मौजूद है और प्री अप्लाइड स्क्रीन प्रोटेक्टर भी लगाया गया है। जब आप नया फ़ोन लेंगे तो आपको इस पर स्क्रीन प्रोटेक्टर लगवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दोस्तों आगे चल के अब हम बात कर लें अगर इसके प्लेटफॉर्म की, तो Redmi Note 10 में आउट ऑफ बॉक्स आपको Android 11 की सपोर्ट मिलेगी, जो कि Xiaomi के अपने MIUI ग्लोबल वर्जन 12 के साथ आता है। कुछ इंटरनल स्पेक्स की बात कर ली जाए तो 4 GB रैम के साथ 128 GB बिल्ट इन स्टोरेज है। याद रहे कि ये स्टोरेज UFS 2.2 पे बेस्ड है। अब दोस्तों यहाँ पे इसके इंटरनल स्पेक्स की बात कर लें तो Qualcomm SnapDragon 678 का चिपसेट लगाया गया है, जो कि 11 नैनोमीटर के आर्किटेक्चर पे बेस्ड है और adreno 612 का GPU लगाया गया है। ओवरऑल दोस्तों मुझे यहाँ पे स्पेक्स देख के काफ़ी स्ट्रॉन्ग डिवाइस लग रही है, लेकिन 678 एक नया चिपसेट है तो इसको टेस्टिंग के बाद ही इसके बारे में हम कुछ कहेंगे कि ये अच्छा चिपसेट है या बुरा चिपसेट है। आगे चल के हम इसके सिक्योरिटी फीचर्स की बात कर लें तो Redmi Note 10 में आपको फेस अनलॉक और फिंगरप्रिंट दोनों ही की सपोर्ट लगती है। अब यहाँ पे एक डाउन साइड मुझे ये लगी है कि मोस्टली हमने देखा है कि जिसमें एमोलेड डिस्प्ले होता है उसमें इन स्क्रीन फिंगरप्रिंट होता है, लेकिन यहाँ पे स्टिल अभी तक साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर है, तो ये मुझे थोड़ा सा अजीब लगा है। चेक करते हैं कि इसके फेस अनलॉक और फिंगरप्रिंट्स की क्या स्पीड है। दोनों को मैंने एनरोल कर लिया है। सबसे पहले टेस्ट करते हैं फिंगरप्रिंट सेंसर को। जी हाँ दोस्तों, बहुत शार्प, बहुत क्विक और बहुत तेज़ी से फ़ोन को अनलॉक कर रहा है। अब चेक करते हैं हम इसके फेस अनलॉक को। जी हाँ दोस्तों, ये भी काफ़ी कमाल परफॉर्म कर रहा है। फ़ौरन से आपके फेस को डिटेक्ट कर रहा है और फ़ोन को अनलॉक कर रहा है। तो ओवरऑल इसके फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस अनलॉक की स्पीड से मैं काफ़ी हद तक सेटिस्फाइड हूँ। तो दोस्तों आगे चल के बात कर लेते हैं हम इसके मेन फीचर, इसके कैमरास की। तो Redmi Note 10 में बैक साइड पे आपको क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जहाँ पे मेन सेंसर 48 मेगापिक्सल्स का है, 8 मेगापिक्सल्स का अल्ट्रा वाइड लेंस है, 2 मेगापिक्सल्स का मैक्रो शॉट्स और 2 मेगापिक्सल्स का हीट डेप्थ सेंसर लगाया गया है। फ्रंट साइड की बात करें तो यहाँ पे 13 मेगापिक्सल्स का सेल्फी शूटर लगाया गया है, जो कि इस पंच होल में है। खोल के देख लेते हैं इसके कैमरा को और देखते हैं कौन कौन से मॉड्स अवेलेबल हैं। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे आपको प्रो मॉड मिलेगा, जहाँ पे आप मैनुअली सेटिंग करके काफ़ी ज़बरदस्त पिक्चर्स को शूट कर सकते हैं। वीडियो मॉड मिलेगा, जहाँ पे आप फ्रंट कैमरा से फुल HD+ पे वीडियोस को शूट कर सकते हैं और बैक कैमरा से आप मैक्सिमम 4K पे वीडियोस को शूट कर सकते हैं 30 फ्रेम पर सेकंड्स पे। आगे जाके आपको फ़ोटोज़ का मॉड देखने को मिलेगा, जहाँ पे आप मैक्सिमम 10x तक जूम कर सकते हैं और उसके बाद आपको पोर्ट्रेट मॉड मिलेगा, जिसमें हम लेंगे अपनी एक सेल्फ़ी और देखते हैं इसका रिज़ल्ट कैसा निकल के सामने आता है। जी हाँ दोस्तों, ये रिज़ल्ट मुझे काफ़ी शानदार लग रहा है। यहाँ पे दोस्तों इसके पोर्ट्रेट मोड में एक पिक्चर ली है, जिसमें रिज़ल्ट मुझे काफ़ी ज़बरदस्त लग रहा है। डिटेल्स काफ़ी ज़्यादा शो कर रहा है, बहुत ज़बरदस्त रिज़ल्ट आया है। बैकग्राउंड को काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से बुके कर रहा है। तो यहाँ पे इसके फ्रंट कैमरा के रिज़ल्ट से मैं बहुत सेटिस्फाइड हूँ। आगे जाके मोर में आपको काफ़ी सारे मॉड्स मिलेंगे, जिसमें नाइट मॉड है, 48 मेगापिक्सल्स का मॉड है, शॉर्ट वीडियोज़ का मॉड है, टाइम लैप्स है, स्लोमो है, पेनोरामा है और यहाँ पे आप बहुत सारी चीज़ों को यूज़ कर सकते हैं। तो ओवरऑल दोस्तों यहाँ पे अगर मैं अपनी बात करूँ तो मुझे डिवाइस का डिज़ाइन बहुत ज़बरदस्त लगा है। काफ़ी यूनिक और खूबसूरत सी डिवाइस है। हाथ में पकड़े हुए काफ़ी हैंडी फील होती है। बहुत ज़्यादा वजन नहीं है डिवाइस में। 5000 mAh की बैटरी होते हुए भी ये डिवाइस हाथ में पकड़े हुए काफ़ी कंफर्टेबल है। और यहाँ पे जो मुझे इसकी सबसे अच्छी चीज़ लगी है कि इस प्राइस रेंज में आपको एमोलेड डिस्प्ले मिल रहा है, तो काफ़ी ज़बरदस्त चीज़ है। ओवरऑल मैं इस डिवाइस से काफ़ी हद तक सेटिस्फाइड हूँ और मुझे ये डिवाइस काफ़ी पसंद आई है। आपका क्या कहना है इसके बारे में मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। बाकी इसका गेमिंग रिव्यू, इसका PUBG टेस्ट और इसका कैमरा टेस्ट अगर आप लोग बहुत ज़्यादा कमेंट करेंगे तो मैं चैनल पे अलग से अपलोड कर दूंगा। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो इसको प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। Redmi Note 10 के बारे में मज़ीद कुछ जानना है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगली वीडियो तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।